गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आई एम योर एसएसटी टीचर। तो बेटा, आज हम इसका फर्स्ट चैप्टर करेंगे। जैसे कि आपको पता है कि जो हमारी एसएसटी है, तीन पार्ट में डिवाइड है ना। फर्स्ट जियोग्राफी, उसके दो लेसन किए थे हमने, उसके बाद हिस्ट्री। अब स्विस का चैप्टर नंबर वन करेंगे, ठीक है। तो फर्स्ट चैप्टर अंडरस्टैंडिंग डाइवर्सिटी, मतलब कि अंडरस्टैंडिंग तो मतलब होता है समझना, डाइवर्सिटी का मतलब होता है विभिन्नता। विभिन्नता मतलब कि यहाँ अलग अलग धर्मों जातों के लोग रहते हैं ना, लेकिन रहते एक साथ हैं, तो उसको डाइवर्सिटी बोलते हैं। टेस्ट चार चैप्टर, तो ऐसे फर्स्ट चैप्टर दिए गए। पहले हम ये पिंक कलर में जो है ना लाइनिंग है वो पढ़ेंगे। लुक अराउंड यू इन क्लासरूम, डू यू सी एनीवन हु लुक Exactly like you to do in this chapter, you will learn that people are different from each other in many ways. Not only do they look different, but they might also belong to different religions, culture and reasons. ठीक है, backgrounds. These differences enrich our lives in many ways and also make them more fun. All these different people who come from all kinds of background and belong to all kind of reasons and culture help to make India too interesting and so diverse. What does diversity add to our lives? How did India become like this? Are all kind of difference a part of diversity? Can diversity also be part of unity? Read the chapter, find some answers. है ना, तो इस chapter में बोला गया है कि हमारे क्या है कि आपको अपने जैसे कोई भी इंसान नहीं दिखेगा। अगर कोई दिखेगा ना तो थोड़ा बहुत अलग होगा, है ना। आपकी क्लासरूम में देख लो ना, सभी बच्चे सेम नहीं होते हैं ना। क्या होता है, उनका रंग, उनका कल्चर, उनका रीजन मतलब होता है वो जहाँ से आते हैं, खेतर है ना, वहाँ से आते हैं, वो अलग होता है, ठीक है। तो सभी में बैकग्राउंड का डिफरेंस है, रिलीजन का डिफरेंस है, ठीक है। इस सब को डाइवर्सिटी बोलते हैं ना, विभिन्नता बोलते हैं। इसके बारे में हम आज इस चैप्टर में पढ़ेंगे। थ्री चिल्ड्रन अराउंड योर एज हैव ड्रॉन द फिगर अबव। यूज द एम्प्टी बॉक्स टू ड्रॉ योर ह्यूमन फिगर। Is your drawing similar to any of other? The chance that your drawing is quite different from the other three, which you can see are quite different from each other. This because each one of us has the unique drawing style. We don't look exactly like each other, but also different in term of language we speak, our culture, background, reasons, rituals we observed, of course way of draw. ठीक है, तो ये drawings है ना, क्लास में किसी बच्चे ने बनाई है तो आपको बनाने के लिए बॉक्स दिया गया है, भी आप इसमें drawing बनाओ। आपकी drawing इनसे सेम नहीं होगी, अलग होगी, क्योंकि हर एक का है ना माइंड सेट अलग है, उनका बैकग्राउंड अलग है, उनका रिलीजन अलग है, इसके अकॉर्डिंग वो डिफरेंट होगी। Now ask your teacher to help you check how many of you have similar answer. तो आप देखो, अपनी टीचर को बोलो कि आपके आंसर कैसे सेम है ना। By now you must have recognized the many ways in which are the quite like some of your classmate, other ways in your different form. तो आपकी जो आदतें वो कम ही मिलेंगी, है ना, आपसे, मतलब कि वो है ना किसी और से कम ही मिलेंगी। Making friend. Do you think if would be easy for you to make friend with someone who was very different from you? Read following. तो कहने हम कैसे किसी को अपना दोस्त बनाएं जो हमसे बिल्कुल अलग हो। I had meant it as a joke मजाक होता है, made up for a small ragged boy who sold newspaper at a Janpath crossing in busy instruction every time. I cycle past, he would run after me and holding out the English newspaper and screaming out the evening headline is a mixing of Hindi and English words. That time I stopped by the pavement and asked for the Hindi newspaper. His mouth fell open. You know Hindi? He asked. Of course, I said as I paid for paper. Why, what did you think? He paused, but you look so angry, है ना,
He said, "You mean you can even read Hindi?" "Of course I can," I said, this time a little impatiently. "I speak, read, and write Hindi. Hindi is the one of the subject I study in the school." तो एक बच्चे था जो न्यूज़पेपर बेच रहा था, है ना, तो वो सुबह की हेडलाइन बोल रहा था साथ साथ में, है ना। तो वे क्या हुआ कि उसने जो, है ना, जो बात कर रहा है ये लड़का, है ना, तो वो उसने क्या मांगा, इंग्लिश न्यूज़, हिंदी, सॉरी, हिंदी न्यूज़पेपर मांगा। तो वो बिल्कुल हैरान हो गया, उसने बोला, "तुम बिल्कुल अंग्रेज़ लगते हो, तुम्हें हिंदी आती है?" वो कहना, "हाँ, मैंने स्कूल में पढ़ी है ना, मेरा सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट ही आसिंग। हाउ कुड आई एक्सप्लेन वट सब्जेक्ट वॉज समबन हु नेवर बीन टू वी स्कूल? वेल, इट इज़ समथिंग आई बिगेन, बट द लाइट चेंज्ड एंड हॉकिंग बिहाइंड द ग्रो एंड 100 फोल्ड। तो उसने बोला, सब्जेक्ट उसे वो कभी स्कूल ही नहीं गया, उसको पता ही नहीं भी सब्जेक्ट क्या होता है ना, नेवर बीन टू वी स्कूल। वेल, इट इज़ समथिंग आई बिगेन, बट लाइट चेंज्ड, है ना, तो जो ट्रैफिक लाइट चेंज होगी तो वहाँ रश हो गया, तो वहाँ से वो चला गया। द नेक्स्ट डे ही वेज देयर अगेन, है ना, स्माइलिंग मी एंड होल्डिंग अ हिंदी न्यूज़पेपर। भैया, ही सेड, आपका अखबार, अब बताइए ये सब्जेक्ट क्या चीज़ है? उसने उसे सब्जेक्ट नहीं बताया। इंग्लिश वर्ड साउंडेड स्ट्रेंज ऑन हिज टंग, सब्जेक्ट बोला तो ये उसके थोड़ा डिफरेंट लगा। ओ, इट इज़ जस्ट समथिंग टू स्टडी, आई सेड, उसने बोला, सब्जेक्ट वो होता है जो मैं स्टडी करता हूँ स्कूल में। वेयर इज़ योर मदर नाउ, आई आस्क आस्कड, बट देन ही लाइटेड चेंज एंड आई वॉज ऑफ, तो दोबारा से लाइट चेंज होगी, वो चला गया, है ना, वो कभी स्कूलिंग ही है, उसे पता ही नहीं था। माई नेम इज़ समीर एंड ही सेड नेक्स्ट डे, तो वो ऐसे मिलते रहे, है ना, 3-4 दिन। तो ये पूरे का पूरा चैप्टर बेटा स्टोरी बेस्ड है, इसमें ऐसे कोई भी, है ना, बात नहीं है जो मैं तुम्हें अच्छे से बता सकूँ। लेट मी चेक, हमें क्या रीड करना है। तो बेटा ये पूरे का पूरा ना चैप्टर स्टोरी बेस्ड है ना, इसमें है कि कैसे डिफरेंट डिफरेंट धर्म के लोग, है ना, एक साथ रहते हैं। तो ये हम यहाँ से पढ़ेंगे। यू प्रॉबली लाइक रीडिंग एंड हेयरिंग स्टोरीज एंड एडवेंचर्स अबाउट द डिफरेंट एनिमल्स, पीपल एंड इवन पीपल एंड इवन गोस्ट पेरप्स। यू इवन इंजॉय मेकिंग अप स्टोरी योरसेल्फ। मैनी यंग पीपल फील हैप्पी वेन दे रीड अ गुड स्टोरी बिकॉज इट गिव दैम लॉट्स ऑफ आइडिया टू मेक मोर स्टोरीज। पीपल हु राइट अ स्टोरीज गेट, अपने बोला अपने बहुत सारी स्टोरीज पढ़ी होंगी, है ना। सम मैनी हैव लिव्ड इन फॉरेस्ट, कुछ जंगल में रहते हैं ऐसे, है ना, पंछियों की कहानी, जानवरों की। इमेजिन इफ यू स्टोरी टेलर एंड राइट इफ यू हैव हर्ड टू रीड, है ना, तो आप कैसी स्टोरी। ये ना सभी ना जो स्टोरी बेस्ड है ना, पूरे के पूरे एग्जांपल्स हैं, आप इसको रीड करो अच्छे से, फिर पता चलेगा। ये पूरे का पूरा स्टोरी बेस्ड है, इसमें क्या होता है कि आपको स्टोरी की एग्जांपल देके, है ना, आपको समझाया जाता है कि इंडिया में क्या क्या डिफरेंस है। जैसे कि डाइवर्सिटी इन इंडिया, ये हमारे काम का क्वेश्चन है। इंडिया इज़ कंट्री ऑफ मैनी डाइवर्सिटी, वी स्पीक डिफरेंट लैंग्वेज, वी हैव वेरियस टाइप ऑफ फूड, सेलिब्रेट डिफरेंट फेस्टिवल, प्रैक्टिस डिफरेंट। तो हमारे जो डाइवर्सिटी विभिन्नता वाली कंट्री है ना, यहाँ पर अलग अलग धर्मों कास्ट के लोग रहते हैं, उनके फेस्टिवल अलग हैं, उनकी, है ना, रिलीजन अलग है, उनका रीजन मतलब रहने का इलाका अलग है, खाना पीना अलग है, है ना, रीति रिवाज अलग है, ये डाइवर्सिटी है। हाउ डू वी एक्सप्लेन डाइवर्सिटी? अ लिटल मोर देन 200 ईयर्स अगो, लॉन्ग बिफोर द ट्रेन, एरोप्लेन, बस, कार बिकम अ पार्ट ऑफ अवर लिव्स, पीपल ट्रेवल फ्रॉम वन पार्ट टू अनदर पार्ट इन शिप एंड और हॉर्स, ऑन कैमल और ऑन फुट्स। तो ये ट्रेन, बस, है ना, कार और एरोप्लेन, ये हमारी ज़िंदगी का, है ना, पार्ट अभी बने हैं, पहले नहीं थे। पहले तो कैमल थे, है ना, कैमल राइड करते थे लोग, कैमल पे जाते थे, ऊँट पे, है ना, घोड़े पे, तो, या फिर शिप से जाते थे। हाँ, ये पढ़ेंगे हम। Not only do people different clothing and eating habit, but even a kind of lives are different easily.
क्लोजली देयर फिजिकल सराउंडिंग अलग उनका अलग होता है, जैसे कि लद्दाख इज़ अ डेजर्ट इन द जम्मू माउंटेन माउंटेन इन द ईस्ट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर, वेरी लिटिल एग्रीकल्चर इज पॉसिबल हेयर, है ना। तो ये पूरे का पूरा ठंडा इलाका है, मतलब कि लद्दाख में बारे में बताया गया है कि वो कैसा इलाका है। तो यहाँ पर डिफरेंस है, लद्दाख और केरल के बारे में बताया गया है ना, उसका डिफरेंस भी कैसे कैसे लगे कि देश है फिर भी अलग आगे। पीपल कीप शीप एंड गॉट, है ना, तो यहाँ शीप है जहाँ से पश्मीना शॉल बनती है ना, ये देखो ये पश्मीना शॉल है ना बनाई जाती है। द पीपल ईट मिल्क मीट एंड मिल्क प्रोडक्ट लाइक चीज़ एंड बटर, ईच फैमिली ऑन सम गोट्स काउज, है ना। तो याक भी पालते हैं यहाँ के लोग। ये एक कोल्ड डिज़र्ट है, ठीक है, रॉ सिल्क वगैरह कारपेट वगैरह यहाँ से बनते हैं। उसके बाद केरल है ना, बुद्धिज़्म यहाँ की मेन है ना, जो है बुद्धिज़्म यहाँ का मेन रिलीजन है। लद्दाख इज़ वेरी रिच और ओरल ट्रेडिशन ऑफ द सॉन्ग्स एंड पोइम्स, इनकी जो है ना पोइम्स हैं वो बहुत फेमस हैं। केसर सगा परफॉर्म्ड एपिक संग बाय द मुस्लिम्स एंड बुद्धिस्ट, तो यहाँ का एक सॉन्ग है तिब्बतन, है ना, नेशनल एपिक बोला जाता है। केरल, केरल द स्टेट ऑफ साउथ एंड वेस्ट कॉर्नर, है ना, सी ऑन साइड ऑफ द हिल ऑन अदर अ नंबर ऑफ स्पाइसेस, यहाँ पर इसे ना स्पाइस गार्डन ऑफ इंडिया भी बोला जाता है, इतनी ज़्यादा स्पाइसेस है। क्लॉव्स एंड कॉरमस आर ग्रोन ऑन द हिल्स, द स्पाइसेस मेड दिस रीजन द अट्रैक्टिव प्लेस एंड ट्रे फॉर ट्रेड। यूश एंड अरेब, यहाँ पर यूश भी आए और अरेब्स भी आए, है ना। मैनी अरेब्स ट्रेडर ऑल्सो कम एंड सेटल डाउन हेयर, तो यहाँ पर रह गए इबन बतूता हु ट्रेवल्ड हेयर लेस 700 ईयर्स अगो, 700 साल पहले इबन बतूता भी आया था, वास्को डी गामा आया, ठीक है। तो द फिशिंग नेट यूज टू बी एक्सैक्टली, यहाँ के चाइनीज फिशिंग नेट इज कॉल्ड चीना वाला, तो यहाँ पे फिशिंग होती है ना, तो ये देखो बोट रेस होती है, इसे ना ओनम फेस्टिवल पे ये बोट रेस होती है, ठीक है। वाइल केरल एंड लद्दाख आर क्यूट डिफरेंट द टर्म ऑफ देयर जोग्राफिकल फीचर्स, ये अलग अलग हैं, ठीक है, क्यों अलग हैं, उनका खाना पीना, क्योंकि उनकी डाइवर्सिटी है ना, क्योंकि उनके पास अलग रीज़न है ना, इसके भी एक ही देश में रहते हैं लेकिन अलग भोजन, अलग ट्रेडिशन, एवरी थिंग इज़ डिफरेंट, है ना। यूनिटी एंड डाइवर्सिटी, कुछ भी हो जाए, इतना बड़ा देश है, 28 स्टेट्स हैं इंडिया कंट्री में, 28 कितनी है, 28 स्टेट्स हैं, ठीक है, 8 यूटीज़ हैं, फिर भी ये सब मिला के भी इंडिया एक वन कंट्री है, ठीक है। इंडिया क्या है, एक कंट्री है, इक्वली कंट्री है यहाँ, तो इसे ही बोलते हैं यूनिटी एंड डाइवर्सिटी, ठीक है। हमारा एक पूरे देश में एक ही नेशनल फ्लैग है, एक ही नेशनल सॉन्ग है, सभी धर्म के आगे, है ना, सभी है ना कॉन्स्टिट्यूशन के आगे, है ना, समान है, किसी के साथ जाति ढंग रंग के आधार पर कोई वितकरा नहीं किया जाता है, कोई काला है गोरा है उसके साथ रंग के रंग भेद नहीं किया जाता। तो होप ये चैप्टर बहुत अच्छा था, डाइवर्सिटी वाला आपको समझ आया होगा। थैंक्स।